क्या आप जानते हैं कि बिना रनवे के आसमान में उड़ने वाली इस मशीन का आविष्कार किसने किया? हेलीकॉप्टर का सपना आज का नहीं बल्कि सदियों पुराना है। महान कलाकार लियोनार्डो दा विंची ने 15वीं सदी में ही इसका एक नक्शा तैयार कर लिया था। लेकिन असली कामयाबी मिली साल 1939 में, जब रशियन अमेरिकी इंजीनियर इगोर सिकोर्स्की ने दुनिया का पहला सफल हेलीकॉप्टर उड़ाया। सिकोर्स्की के उस मॉडल का नाम था VS-300। इसी मॉडल ने दुनिया को दिखाया कि इंसान अब परिंदों की तरह कहीं भी उतर और उड़ सकता है। आज यही हेलीकॉप्टर युद्ध से लेकर रेस्क्यू ऑपरेशन तक में लाखों जानें बचाते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी तो अभी सब्सक्राइब करें